गुड इवनिंग एवरीवन, मैं प्रोफेसर राम घुगे और एमएसबीटी के ऑनलाइन इंग्लिश लेक्चर सीरीज में मैं आप सब लोगों का यहाँ पे स्वागत करता हूँ। तो इसके पहले हमने दो वीडियोस बनाए हैं जिसमें हमने पहले दो लेसन्स, एक लेसन कवर किया है जो शिवाज ब्लेसिंग और बाकी ग्रामर के ऊपर कुछ वीडियो बन चुके हैं। सो दिस वीडियो आई एम गोइंग टू मेक, इट्स ऑल अबाउट द यूनिट नंबर टू, that is comprehension, because comprehension is an essential skills which need to be accumulated by every student who is learning engineering or for that matter any other branches. So comprehension is something where we read something and we try to understand the content matter whichever is written over there. So that is called comprehension. So as per MSBT's syllabus structure, the first part is dedicated for the applied grammar and the next part, the unit number 2, is totally based on comprehension, reading comprehension. In this unit, we have total 9 chapters, and out of those 9, we have already made one video on the first chapter, that is Shiva's blessing. And today I'm here to make the videos on the second chapter, that is grind. The grind is an article which has been published by Sri Sundarswaram, and he's talking about the success, goal, life and the legendary people, what is their opinion about the success and the struggle story and everything else which is there in the story. The first lesson, the very first lesson in the textbook, that is Shiva's blessing, which talk about the struggle of a young boy from the Tamil Nadu state of India, from Chennai, and his life struggle for achieving success or goal in his life. It starts right from the beginning, his school education, he started struggling a lot. And this lesson gives you an idea what type of efforts people around the globe taking to achieve their dream or to become successful in whatever field they have chosen for themselves. So that is the first lesson, and the second one is correlated with the first one, that it may be possible there are certain hurdles, certain difficulties in the way of success. The way of success is not an easy way, it's a lonely way, and we have to learn to walk alone, right? There might not be people around you in the way, but we have to struggle, and in the process of becoming successful person or achieving your target or goal for that matter, it might be possible sometimes we might feel discouraged, we don't have the confidence to achieve something which we have decided for ourselves. So this is negative mentality, or per se, as per the writer of this lesson, is talking about the self-limiting beliefs, which can consider as there are certain, you know, the mental setup which is sometimes restrict us to do something which we really want to do due to some negative surrounding and all that. So in these kind of situations, what the successful people or so-called legendary people who become a legend by etching their name on the pages of history, so what they think about it. So we are going to discuss each and everything about the success, struggle and bouncing back capacity or ability of each and every person on this planet called Earth through this lesson. So there are very, very, you know, great examples. More than 6 people have introduced in this textbook. Lionel Messi is there, Ronaldo is there, Dr. APJ Abdul Kalam's a little biography is there, because these are the people who become legendary person in the world through their work. So what they have actually done for the world, and through them we will understand how they face the difficulty, how they solve the problem, and how they, you know, never give up about their dream and all that. So we are gonna learn each and every aspect of the struggle of these legendary people and the success after that, and the life after success. So everything else we are going to discuss in this lesson. So without wasting time, let's begin with the lesson with PPT. So, हम यहाँ पर है. सो एज आई टोल्ड यू, टुडे वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड द लेसन नंबर 2 ऑफ द यूनिट नंबर 2, दैट इज रीडिंग कॉम्प्रहेंशन.
तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में दूसरा लेसन जो है वो है ग्राइंड। तो यहाँ पे एक कोटेशन है, ड्रीम बिग सेट गोल्स एंड टेक एक्शन, राइट। सो इफ यू हैव अ बिग ड्रीम इन फ्रंट ऑफ योर आईज देन इट रिक्वायर्स अ सर्टन यू नो सेट गोल फॉर अचीविंग दैट ड्रीम। एंड नॉट ओनली गोल इज रिक्वायर्ड बट अलॉन्ग विद दैट यू नीड टू टेक रेडिकल एक्शन, प्रॉपर एक्शन टू अचीव वॉट एवर यू हैव परस्यूड फॉर यूअर सेल्फ। सो दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू लर्न नाउ। सो बैकग्राउंड ऑफ द स्टोरी, क्या बैकग्राउंड क्या है उसको पहले समझने की कोशिश करते हैं और धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। द आर्टिकल इज अबाउट द गोल इन लाइफ। तो जाहिर सी बात है कि ये आर्टिकल जो है वो लाइफ में गोल का होना कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि गोल होने की वजह से हमारी पूरी एनर्जी पूरा फोकस उस चीज़ पे हो जाता है ऑटोमेटिकली। अगर लाइफ में गोल ही नहीं है तो वी स्पेंड आर टाइम अननेसेसरली विच इज़ नॉट यूटिलाइज्ड फॉर प्रोडक्टिव थिंग्स। सो दैट प्रॉब्लम कैन बी क्रिएटेड। दैट्स वाई हैविंग गोल इन लाइफ इज़ वेरी इसेंशियल एस्पेक्ट ऑफ टूडेज प्रोफेशनल वर्ल्ड। सेकेंड पॉइंट, एवरीवन हैज अ पर्टिकुलर ड्रीम इन लाइफ। ड्रीम इज नथिंग बट द गोल एम इन लाइफ एंड द कॉन्सेप्ट ऑफ ड्रीम और गोल और एम में वेरी पर्सन टू पर्सन। तो ड्रीम इज नॉट सेम फॉर एवरीवन। एवरीबडी नॉट सी द सेम ड्रीम। एवरीबडी हैज डिफरेंट पर्सपेक्टिव अबाउट देयर एस्पिरेशन इन देयर लाइफ, व्हाट दे आर गोइंग टू डू, वॉट दे आर गोना अचीव। सो एवरीबडी इज डिफरेंट फॉर दैट मैटर। सो दिस डेफिनेशन कैन नॉट बी फिट इन टू वन कॉन्टेक्स्ट। दैट्स वाई इट्स अ सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट। ये सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट है, इसकी वजह से हर किसी का अपने जिंदगी को देखने का जरिया अलग अलग होता है और वो हमें हम किसी एक पैरामीटर के ऊपर इसको डिफाइन नहीं कर पाएंगे। चलो आगे चलते हैं, और आगे के स्लाइड में है एक कोटेशन है। दिस कोटेशन विल गिव ओवरऑल आइडिया ऑफ व्हाट एग्जैक्टली वी आर गोना लर्न फ्रॉम दिस लेसन। स्टे फोकस्ड, गो आफ्टर यूर ड्रीम एंड कीप मूविंग टूवर्ड यूर गोल्स। सो फोकस्ड, स्टे फोकस्ड, गो आफ्टर यूर ड्रीम एंड कीप मूविंग टूवर्ड्स यूर गोल्स। सो इट सिंपली मीन्स दैट देर इज अ कॉन्सेप्ट कॉल स्मार्ट गोल। स्मार्ट मीन्स स्पेसिफिक, एम मीन्स मेजरेबल, ए मीन्स एटेनेबल, आर मीन्स रियलिस्टिक एंड टी मीन्स टाइम बाउंड। सो दिस गोल कैन बी बेस्ड ऑन सर्टन पैरामीटर्स विच कैन बी वी कैन यू नो एसेस वेदर यू आर वी आर गोइंग टूवर्ड्स आर गोल और नॉट। हम जान सके इसको, रोज कितना काम कर रहे हैं कितना नहीं कर रहे। अब स्टोरी की बात करते हैं। अब स्टोरी के ऊपर आते हैं। कुछ लाइन्स मैंने किताब से निकाली है, और किताब में जो भी पूरा ये जो आर्टिकल लिखा है सुंदर स्वरण ने, उसके कुछ पॉइंट्स यहाँ पे लिए हैं और इसके ऊपर मैं एक्सप्लेन करते चला जाऊँगा ताकि आप लोगों को समझ में आ सके। दूसरी बात ये है कि सारा टेक्स्ट यहाँ पे तो पीपीटी के जरिए हम पढ़ के नहीं बता सकते, तो पॉइंट में मैंने इसको शॉर्ट किया हुआ है, लेकिन जब मैं एक्सप्लेन करूँगा तो पूरी तरह से लेसन में जो दिया गया है वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। फियर क्रिप्स इन एंड ऑल टाइप्स ऑफ सेल्फ लिमिटिंग क्वेश्चंस फ्लड आवर माइंड। व्हाट इफ आई एंड अप पेनलेस? व्हाट इफ आई फील सो बैडली दैट आई रिग्रेट फॉर इट इंटायर माई इंटायर लाइफ एंड द मोस्ट डोमिनेंट एंड कॉमन वन बींग? व्हाट इफ आई बिकम अ लाफिंग स्टॉक एंड एंड अप एम्बैरेसिंग माई फैमिली? सच क्वेश्चंस पॉप अप इन द वीक माइंड। ड्यू टू दिस सेल्फ लिमिटिंग बिलीफ्स वी डोंट इवन स्टार्ट और टेक द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स आर ड्रीम। तो दिस लेसन इज ऑल अबाउट मेंटैलिटी एंड माइंड सेट। वेन वी डिसाइड टू डू समथिंग बिग इन आर लाइफ, द फर्स्ट थिंग विच कम इन टू आर माइंड दीज आर दीज थिंग्स। फियर क्रीप्स, सेल्फ लिमिटिंग बिलीफ्स, देन रिस्ट्रिक्शन। वी ऑलवेज लुक फॉर द निगेटिव। वट वट कैन बी यू नो वर्स्ट हैपन? वी सी द निगेटिव साइड ऑफ एवरीथिंग एंड बिकॉज ऑफ दैट समटाइम वी गेट डिस्करेज।
We don't see that this is possible and we can achieve these things and all that. And due to that, we don't do anything. Instead of that, we have to look at the positive aspect of everything which we wanna do in our life. और ये जो नेगेटिव सोच है, ये जो नेगेटिव वाले चीज़ें हैं, ये सक्सेसफुल और जो बहुत बड़े इंसान बने हैं, जिन्होंने अपने लाइफ में कुछ किया है, जिनका इतिहास हिस्ट्री जिक्र करता है, ये लोग भी इसी माइंडसेट से जाते हैं। पर उनके पास एक एडिशनल क्वालिटी होता है कि वो कभी नेवर गिव अप करते हैं, मतलब कभी गिव अप नहीं करते, राइट? दे नेवर गिव अप वट एवर दे आर गोइंग टू अचीव इन देयर लाइफ। जो करना है वो करते ही हैं। तो आगे द सेल्फ लिमिटिंग बिलीफ्स, वी डोंट इवन स्टार्ट और टेक द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड्स आर ड्रीम। क्राइम माइंड सेट इज द मिक्सचर ऑफ निगेटिव एज वेल एज फ्रस्ट्रेटिंग इमोशंस। सो ग्राइंड माइंड सेट इज द मिक्सचर ऑफ निगेटिव एंड फ्रस्ट्रेटिंग एक्सपीरियंस वेन वी ट्राई टू डू समथिंग डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। सो दूसरों से कुछ अलग करना है, तो उस वक्त हमारे माइंड में कुछ बड़ा करने का जब हम लोग सोचते हैं, तो इस प्रकार के विचार चलते रहते हैं। अब इस स्टोरी में दीज आर द सिक्स लीजेंडरी पीपल, इनका जिक्र किया है और इनके विचार क्या हैं, ये लोग क्या सोचते हैं लाइफ के बारे में, सक्सेस के बारे में इनके क्या विचार हैं, और सक्सेस में जब जर्नी शुरू हो जाती है कुछ अचीव करने की, तो प्रोसेस में जो दिक्कतें आती हैं, तो उन दिक्कतों के ऊपर कैसे ओवरकम करना है, कैसे आगे बढ़ना है, और इसी के बारे में हम लोग विद रेफरेंस टू दीज ऑल सिक्स लीजेंडरी पीपल वी आर गोना अंडरस्टैंड ईच वन ऑफ देम, राइट? द फर्स्ट पर्सन इज उसेन बोल्ट। सेंट्रल थीम, द आर्टिकल प्रेजेंट्स द व्यूज ऑफ सर्टन लीजेंड्स ऑन ड्रीम्स एंड सक्सेस। ऑल दीज लीजेंड्स असर्ट दैट टू बिकम सक्सेसफुल वन हैज टू थिंक आउट ऑफ ट्रैक, मेक द प्लान्स, बी डिटरमाइंड एंड बी टारगेट ओरिएंटेड। विदाउट स्ट्रगल देर इज नो सक्सेस एट ऑल। द आर्टिकल मेनली फोकसेस ऑन सेटिंग द गोल इन स्पाइट ऑफ मेनी अप्स एंड डाउन्स वन हैज टू अचीव इट। सो दिस इज द गाय विच वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड राइट नाउ। दिस इज उसेन बोल्ट, राइट? सो वॉट इज हिज बायोग्राफी, अ शॉर्ट पैरा विच इज गिवन देयर, वी विल अंडरस्टैंड दैट एंड आई विल एक्सप्लेन इन हिंदी ऑल्सो। Usain Bolt was born on 21st August of 1986. Presently, he is living. Usain St. Leo Bolt, OJ, CD, is a retired Jamaican sprinter runner. He is the first person to hold both the 100 meters and 200 meters world records since fully automatic time become mandatory. तो ये पहले ऐसे इंसान हैं दुनिया के जिन्होंने 100 मीटर्स में और 200 मीटर्स में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, और 100 मीटर्स का तो 9.58 सेकंड में वो 100 मीटर्स कर पाए हैं। वो दुनिया के सबसे तेज रफ्तार के स्प्रिंटर रनर हैं। वो क्या बोलते हैं, वो क्या सोचते हैं सक्सेस के बारे में, स्ट्रगल के बारे में, और ये जो निगेटिव बातें दिमाग में आती है कभी कभी, तो उसके बारे में इनकी सोच क्या है, इसको समझेंगे हम आगे की लाइन के साथ। बॉडी सेज स्टॉप, आई एम टायर्ड। माइंड सेज आई कांट एनी मोर, बट द हार्ट सेज यू स्टिल हैव अ गोल टू अचीव एंड यू गो बैक टू वर्क, दैट इज ग्राइंड। सो वॉट इज ग्राइंड? व्हेन योर बॉडी से दैट यू कैन नॉट डू एनीथिंग, यू आर टोटली एग्जॉस्टेड। व्हेन योर माइंड सेज that it is impossible for you to stand up on your feet and walk for 5 or 10 minutes, in a such a kind of situation you have a dream and your heart always realize you that if you stop here then it is really difficult for you to reach where you want to be, right? And we follow the heart, that is called grind mindset, right? Even after having so much trouble, so much negative emotions in our life, we must have to march towards the goal
which we have set for ourselves. Next para, keep continue struggling till you don't achieve your goal in your life. In spite of many hurdles, one has to concentrate on the target. So this guy is trying to say here that we have to continue with our goal, and it may be possible there can be difficulties, there can be various different kinds of hurdles, but we have to focus on the only one aspect, that is our goal, because our goal always makes us aware about the focus and concentration thing, and that is our main target. Next legendary person or legend is Muhammad Ali. Muhammad Ali is an American boxer. He was born on 17 January 1942 and he was died in 3rd June 2016, recently, just 5 years back. Muhammad Ali was an American professional boxer and activist. He is widely regarded as one of the most significant and celebrated sports figures of the 20th century. There is no such a thing called easy success, and the famous overnight success does not exist. So this is the opinion of Muhammad Ali. Muhammad Ali kya sochte hai success ke bare mein? Yahan pe unke ek statement ka jikr kiya hai ki yahan pe is duniya mein easy success naam ki koi cheez nahi hai. और जो हम लोग बताते हैं ना, एक रात स्टडी किया और कल जाके पेपर दिया, 90 नंबर आए और 90% आए, तो ये ओवरनाइट सक्सेस, ये कभी अस्तित्व ही नहीं होता इस बात का. तो इनके विचार, और इनको एक बार मीडिया जर्नलिस्ट ने पूछा था कि आप कितने सिटअप्स एवरी डे करते हैं, हाउ मेनी सिटअप्स डू यू डू एवरी डे. ही रिप्लाइड वेरी पोलाइटली that I don't count my sit-ups. I started counting when it starts paining. तो average जो सब लोग करते हैं वहाँ तक तो हम गिनते नहीं हम कितने कर रहे हैं, क्योंकि वो average है. normal कोई different हो तो उसको count करना ठीक रहेगा. इसकी वजह से वो बोलते हैं जब जोड़ों में दर्द होना start हो जाता है उसके बाद के जितने होते हैं उतने गिनते हैं, पहले वाले तो नहीं गिनते हैं. so that makes him different. That makes him different from other people, right? Then third one is Messi, very famous football player. Everyone know him very well. He was born in 24th of June in 1987. He is an Argentine professional footballer who plays as a forward for Spanish club Barcelona and the Argentina national team. So मेसी के विचार क्या है, मेसी क्या सोचते हैं लाइफ के बारे में, यहाँ पे दिया है. इट टुक मी 19 इयर्स टू बिकम एन ओवरनाइट सक्सेस. यू नीड टू प्रैक्टिस, यू नीड टू पुश फॉरवर्ड इवन इफ यू डोंट फील लाइक इट. सैक्रिफाइस इज अ सिग्निफिकेंट टू बिकम सक्सेसफुल. 19 साल लगे जिसको हम ओवरनाइट सक्सेस की बात करते हैं. तो मेसी बोल रहे हैं यहाँ पे कि हमें 19 साल लगे हैं जिसको ओवरनाइट सक्सेस बोलते हैं, वो सक्सेस अचीव करने के लिए. और हमें प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, हमें खुद को आगे रखना बहुत ज़रूरी है, हमें खुद को मतलब कितना भी निगेटिव सोच या निगेटिव बातें हमारे दिमाग में चल रही हो, लेकिन उसी हालात में भी हमको खुद को पुश करना पड़ेगा. और ये सब करने के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की ज़रूरत होती है जिसे हम सैक्रिफाइस कहते हैं, हिंदी में उसको त्याग बोलते हैं. तो वो त्याग जब तक हम नहीं करते हैं तो तब तक हम लोग किसी गोल के पास नहीं पहुंच सकते हैं. नेक्स्ट वन इज़ विल स्मिथ, अ फेमस हॉलीवुड स्टार एंड द बिग फेमस मूवी ऑफ दिस लीजेंडरी एक्टर इज द परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस. इफ यू सी दैट मूवी यू विल कम टू नो व्हाट काइंड ऑफ टैलेंट दिस पर्सन हैज, राइट. तो 25 सितंबर 1968 ही वाज बोर्न. विलार्ड कैरोल विल स्मिथ जूनियर इज एन अमेरिकन एक्टर, प्रोड्यूसर, रैपर, कॉमेडियन एंड सॉन्ग राइटर. इन अप्रैल 2007 न्यूज वी कॉल्ड हिम द मोस्ट पावरफुल एक्टर इन हॉलीवुड. टैलेंट इज व्हाट यू गॉट नेचुरली. इनके विचार, ये क्या सोचते, व्हाट ही थिंक्स अबाउट
life and success and goal and all that. Talent is what you got naturally. Skill is got by hours and hours and hours on beating on your craft. The term prodigy means genius. To become successful, one has to practice to hone one's skill. तो टैलेंट नाम की एक चीज है, वो हमें नेचुरली मिलती है, जैसे कि वी बॉर्न विद दैट थिंग, राइट? दिस इज नेचुरल टैलेंट. जैसे कि वो बॉर्न एक्टर है, वो बॉर्न एजुकेशनिस्ट है, कुछ भी हो. और स्किल को हर समय हमें डेवलप करना पड़ता है. स्किल जब तक हम डेवलप नहीं करेंगे, तब तक स्किल कभी डेवलप नहीं होते. और प्रोडिजी नाम की एक चीज़ है, उसका मतलब होता है कि एन एक्सेप्शनली टैलेंटेड चाइल्ड. और ऐसे चाइल्ड जो कि एक्सेप्शनली टैलेंटेड है, इनको भी अपने स्किल के ऊपर काम करना पड़ता है. इनको भी सब कुछ अपने टैलेंट के ऊपर नहीं मिलता है. तो हर एक इंसान को अपने स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काम करना पड़ता है, तब जाके ये नेम, फेम, स्टेटस, रेपुटेशन सब कुछ मिलता है लाइफ में. ये विल स्मिथ मानते हैं. अब ये एक बंदा है, वॉल्टर एडवर्ड डैंडी, वन ऑफ दी फाइव फाउंडिंग फादर ऑफ द न्यूरो सर्जरी. इन्होंने एक शस्त्र किया, एक प्रक्रिया जो है ऑपरेशन न्यूरो सर्जरी, इसका फर्स्ट पर्सन हु इंट्रोड्यूस दिस टर्म इन दिस वर्ल्ड, राइट? तो ये ही वॉज बॉर्न ऑन 6th of April 1886 एंड ही वॉज डाइड ऑन 19th of April 1946. वॉल्टर एडवर्ड डैंडी वॉज एन अमेरिकन न्यूरोसर्जन एंड साइंटिस्ट. ही इज कंसिडर्ड वन ऑफ द फाउंडिंग फादर्स ऑफ न्यूरोसर्जरी अलॉन्ग विथ विक्टर हॉर्सले एंड हॉर्वे कुशिंग. एन अमेरिकन न्यूरोसर्जन वॉज द फर्स्ट पर्सन टू परफॉर्म सर्जरी फॉर पॉस्टीरियर फोसा पार्शियल ट्रिजेमिनल रिजोटॉमी इन द ब्रेन. ड्रीम ऑफ गिविंग पीपल अ सेकेंड चांस टू लिव एंड ही वॉज विलिंग टू स्टार्ट, सो ही वेंट अहेड विद द सर्जरी. इन हिज इनिशियल सर्जरीज 13% डाइड एंड ही वॉज क्रिटिसाइज एंड ब्लेम्ड. ही हैड द फीलिंग टू क्विट, बट हिज ड्रीम फोर्स्ड हिम टू कंटिन्यू एंड ही सक्सीडेड इन कंप्लीटिंग द न्यूरो सर्जरी, राइट? और इन्वेंटिंग दिस न्यू टर्म इन द मेडिकल फील्ड. सो वॉल्टर एडवर्ड डैंडी जो है, ये इन्होंने न्यूरो सर्जरी की फील्ड में काम किया है. उनके साथ में और भी दो बंदे थे, जैसे कि विक्टर हॉर्सले और हार्वे कुशिंग. इन तीनों ने न्यूरो सर्जरी नाम की एक शस्त्र क्रिया पूरे मेडिकल वर्ल्ड में लाई है. और इनके शुरुआत के काल में कुछ 13 पेशेंट प्रैक्टिस के करते समय गुजर गए. फिर भी इनको लोगों से बहुत ब्लेम झेलना पड़ा. लोगों ने उनको बहुत तकलीफ दी, बहुत परेशानी दी. फिर भी उनकी ड्रीम जो है कि लोगों को ही वॉन्ट्स टू गिव अ सेकेंड चांस टू लिव अ लाइफ फॉर सच अ काइंड ऑफ पेशेंट्स हु हैज डिसीज इन द ब्रेन. सो हिज ड्रीम फोर्स्ड हिम टू डू द थिंग विच ही वॉन्टेड टू डू इवन आफ्टर सो मच डिफिकल्टी इन हिज लाइफ एंड ही इन्वेंटेड दैट थिंग. अब्दुल कलाम, एवरी वन रिस्पेक्ट दिस मैन अ लॉट इन दिस कंट्री इंडिया. ही वॉज बॉर्न ऑन 15th of October 1931 एंड ही वॉज डाइड ऑन 27th of July 2015. अउल पाकिर जैनुलुद्दीन अब्दुल कलाम, बेटर नोन एज APJ अब्दुल कलाम. डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम वॉज बॉर्न टू अ फिशर मैन फैमिली इन अ स्मॉल विलेज नियर रामेश्वरम. ही स्टडीड इन अ स्मॉल गवर्नमेंट स्कूल, डिस्ट्रीब्यूटेड न्यूज पेपर इन हिज यंगर एज, बिकम अ वर्ल्ड रिनाउंड न्यूक्लियर साइंटिस्ट, मेकिंग इंडिया अ न्यूक्लियर पावर हाउस, द 11th प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फ्रॉम 2002 to 2007. इट इज द रिजल्ट ऑफ डिटर्मिनेशन एज वेल एज सैक्रिफाइस. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स और बहुत सारे लोग ये एक्सक्यूज देते रहते हैं कि हम गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े हैं, तो हमें इंग्लिश नहीं आती है, हम लोग वो बैकग्राउंड नहीं मिला, तो हम लोग अच्छे कुछ बन नहीं सके. हमें किसी ने बताया नहीं कि आपको रॉकेट साइंस करना चाहिए था, आपको इंजीनियरिंग में जाना था.
So people just give excuses, but they don't never ever think about whether it was possible for them or not, because Dr. APJ Abdul Kalam was belonged to a fisherman family, and in his book That Wings of Fire he has written everything else about his childhood and then the next life. So he struggled very lot. Even he didn't get an opportunity to take a guidance from the a resource person about the career and all that, and he wanted to be a pilot, but he went into the physics field, and then later on he become a scientist, and after that when he become president he fulfill his dream of flying aeroplane and helicopter and all that. But ultimately, even after having same background, same government school, everything else, he did something different, and which is comparatively adorable, right? So everyone can achieve anything in this life. Everything is possible, nothing is impossible, but we need to be understand this statement clearly. And now the next one is Ronaldo. Ronaldo, focused, determined, energetic, dedicated, and inspired. These are the words which can best suit for this guy. He was born on 5th of February 1985. Ronaldo is a Portuguese professional footballer who plays as a forward for Spanish club Real Madrid and the Portugal national team. Was born in a very poor family. His mother was a cook and his father was a kit man in a local football club. He had so many ups and downs in his life, but due to his dedication, he became the world famous football player. He was informed that his father has died when he was playing a game at international level, but he played the game and dedicated it to his father. So, see, these are the people who created their own history, and people are reading now. These people are called legends. They are the legends of this world. They have set an example what kind of life we can live, right? With even after having a very basic kind of life, very poor life background, economical crisis, a lack of education, right? These are the things which are all the time going on around us. But even after having all these difficulties, these people have carved their name on the pages of history. And that is the big achievement. And therefore, we as a common people, we aspire to be like them, and we have to salute these people. So the next one is now conclusion. The following qualities are important to become successful in life. Focused. Until and unless you focused on the dream or goal, it is really impossible for achieve that particular dream. Determined. You have that kind of quality, you have to develop that quality. Whatever difficulty are coming in your way, you have to be determined to achieve that particular goal. Sacrifice. You need to sacrifice your family, money, everything else, and focused on achieving that particular. You have to be energetic all the time, otherwise work will not be possible. And you need to be ignited, which means you always need to be, ignited means very simple. आपको हर जगह पे खोजना होगा कि कैसे हम अपने गोल की तरफ धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे. और ये कुछ वेबलिंक्स है, यहाँ पे आप इन लोगों के बारे में जानकारी ले सकते हो. और फाइनली, थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू मी फॉर दिस लेक्चर, एंड द लेक्चर इंड्स हियर. I would like to request all of you, if you like this video, please do subscribe my channel and